किड स्टोरी स्टूडियो में खुश आमदीद। आइए आज की दिलचस्प कहानी से लुत्फ अंदोज हों। एक खूबसूरत जंगल में बहुत से जानवर रहते थे। इनमें एक शरारती बंदर चुंगा था। वो अपनी शरारतों की वजह से बहुत मशहूर था और हमेशा नए तरीकों से दूसरों को छेड़ता रहता। एक दिन चुंगा ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक दौड़ का एहतमाम किया ताकि सुस्त हाथी हैरी को चालाकी और मेहनत का सबक सिखाया जा सके। दौड़ के दिन तमाम जानवर जमा हुए। चुंगा ने कहा, आज हम हैरी को ये सिखाएंगे कि सुस्त होने का क्या फायदा है। सब जानवर हंसने लगे, लेकिन हैरी खामोश रहा। चुंगा ने दौड़ शुरू होने का ऐलान किया और सब जानवर दौड़ने लगे। चुंगा दौड़ में आगे निकल गया, जबकि हैरी अपनी आहिस्ता रफ्तार से चलता रहा। जल्द ही चुंगा इतना आगे निकल गया कि उसने सोचा कि वह थोड़ी देर आराम कर सकता है। उसने एक दरख्त के नीचे बैठकर झपकी लेने का फैसला किया। चुंगा ने खुद से कहा, कछुआ तो बहुत सुस्त है, मैं उसे हमेशा के लिए पीछे छोड़ दूंगा। इसी दौरान हैरी आहिस्ता आहिस्ता दौड़ता रहा। उसकी मेहनत ने उसे आगे बढ़ने में मदद दी। कुछ देर बाद चुंगा की आंखें खुली तो वह हैरान हुआ कि हैरी इसके करीब आ गया था। चुंगा ने जल्दी से उठकर दौड़ने की कोशिश की, लेकिन वो थका हुआ था। चिंकी ने फिर से दौड़ना शुरू किया और उसे लगा कि वो अब जीत जाएगा, लेकिन हैरी अपनी सुस्त मगर मुस्तकिल रफ्तार से आगे बढ़ता रहा। जब चुंगा ने देखा कि हैरी उसके करीब आ रहा है तो वो खौफजदा हुआ। चुंगा ने सोचा कि वो हैरी को पीछे छोड़ने के लिए तेज दौड़ना शुरू कर दे, लेकिन कच्छू सुस्त रफ्तार में मुस्तहकम रहा। आखिरकार दौड़ का इख्तिताम करीब आ गया। चुंगा ने अपनी तमाम ताकत जमा की और दौड़ने की पूरी कोशिश की, लेकिन इस वक्त तक हैरी अपनी सुस्त मगर मुस्तकिल रफ्तार से आगे बढ़ रहा था। चुंगा ने महसूस किया कि इसकी चालाकी और सुस्ती दोनों ने उसे नुकसान पहुंचाया है। जब हैरी दौड़ का खत अबूर कर चुका तो सब जानवर हैरान रह गए। चुंगा ने हैरी की तारीफ करते हुए कहा, हमने साबित कर दिया कि सुस्ती के बावजूद भी मेहनत का फल मिलता है। हैरी मुस्कुराया और जवाब दिया, चुंगा, ये सच है कि तुम चालाक हो, लेकिन मुस्तकिल मिजाजी और मेहनत कभी जाया नहीं होती। चुंगा ने इस पर गौर किया और कहा, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं हैरी। आपकी ताकत दरख्त पर चढ़ने में नहीं है, बल्कि आपकी अकल और कुव्वत में है। ये सुनकर चुंगा को एहसास हुआ कि वो सिर्फ हैरी की ताकत का मजाक उड़ाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन हैरी की अक्लमंदी ने उसे मुतासिर कर दिया। चुंगा ने हैरी से माफी मांगी और कहा, मैंने आपका मजाक उड़ाने की कोशिश की, लेकिन आप वाकई अक्लमंद हैं। क्या आप मुझे अपनी अकल की कुछ बातें सिखाएंगे? हैरी ने मुस्कुराते हुए कहा, बिल्कुल चुंगा, मैं तुम्हें ये सिखाऊंगा कि कैसे अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक अच्छा वक्त गुजारा जा सकता है और दूसरों का एहतराम करना चाहिए। चुंगा ने हैरी के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाया और दोनों ने मिलकर जंगल के बाकी जानवरों के लिए एक प्रोग्राम तरतीब दिया। वो चाहते थे कि सब जानवर मिलकर वक्त गुजारें और दूसरों के तजर्बात से सीखें।